हुजूर ने फरमाया, गुलामों पता है सबसे अफजल सदका कौन सा है? एक सहाबी कहने लगे, हुजूर यतीम को देना। फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका कौन सा है? या रसूल अल्लाह मिस्कीन को देना। फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका हुजूर मुसाफिर को देना। फरमाया नहीं। सबसे अफजल सदका या रसूल अल्लाह मुजाहिदीन इस्लाम को देना। फरमाया नहीं। हुजूर फिर सबसे अफजल सदका क्या है? रसूल पाक ने फरमाया, तेरा रिश्तेदार हो और गरीब हो, हकदार हो। और अगले लफ्ज बड़े अजीब है, तेरा रिश्तेदार हो, गरीब हो और तुझसे नाराज हो। कैसी बात है? फरमाया तेरा रिश्तेदार हो, गरीब हो और तुझसे नाराज हो। फरमाया किसी भी तरीके उसके घर सदका पहुंचा दे, सबसे अफजल सदका करने का सवाब लिखा जाए।